नमस्ते दोस्तों, आज आपको बताऊंगा यूरोपीय गोल्डफिंच पक्षी। इस पक्षी के चमकीले रंग होते हैं, अक्षर के बीज खाना पसंद करते हैं। गोल्डफिंच पक्षी अत्यंत सामाजिक होते हैं, प्रजनन के मौसम के बाद झुंड में शामिल हो जाते हैं। माना गया कि पक्षी एक तरह से ऊपर से बहुत चमकीला और सुंदर दिखता है, और यह अकेला झुंड दोनों तरह रह सकता है। आपने इस पक्षी को कहाँ देखा, कमेंट में ज़रूर बताएं। जैसे ही भारत में हर क्षेत्र में पाया जाता है यह पक्षी। सब्सक्राइब करें, लाइक करो, हमारे साथ देखते रहे ऐसे वीडियो। बाय बाय बच्चों।